आज हमारे पास आया है Realme C11। इसमें है साउंड की दिक्कत। ज़्यादातर फ़ोन में आती है ये। डबल पत्ते वाले जो फ़ोन होते हैं उनमें दिक्कत आती है ज़्यादातर। देखो बिल्कुल साउंड नहीं आ रहा इसमें। तो हमने इसका पत्ता वगैरह CC फ्लेक्स चेंज कर भी चेक कर लिया है, लेकिन ये फिर भी नहीं हो रहा है। तो देखिए किस तरीके से प्रॉपर मॉडल है ये, किस तरीके से हम इसको रिपेयर कर सकते हैं। ये हमें इसको निकाल लेना है। ये सेकंड वाला पत्ता जो होता है ये होता है हमारा साउंड का। नीचे जो चार्जिंग सेक्शन होता है, मतलब मेन पत्ता कह सकते हो आप इसे। ये होता है हमारा मेन पत्ता। इसको हम कट कर लेंगे ब्लेड की सहायता से, मतलब किसी चीज़ के जरिए इसको हम काट देंगे। इसको रिमूव करना है हमें, ऊपर से भी नीचे से भी। ये हमने दूसरा फोल्डर लिया। कोई भी ख़राब स्क्रैप में फोल्डर हो, यही मॉडल सेम, उसका हम पत्ता काट लेंगे इस तरीके से थोड़ा सा। ठीक है, उसका हमें डिस्प्ले वाला सेक्शन काटना है। अब इस पत्ते में से हम डिस्प्ले सेक्शन अलग कर देंगे। ये लाइट वाला सेक्शन अलग करने के बाद डिस्प्ले सेक्शन, ये सेक्शन हम अलग कर देंगे। इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। अब ये आपको एक तरीके से मेन पत्ता नहीं हो गया तैयार। ये मार्केट में तो मिल नहीं सकता। तो इस चक्कर में हम इसको कर देंगे। देखिए ये आपको इस तरीके से इसको फिट करना है, और इंशाल्लाह देखिए 100% सॉल्व होगा। 100% सॉल्व होगा। ये कुछ मॉडल होते हैं सैमसंग का A02 A03 जो डबल पत्ते के फ़ोन होते हैं ना, उनमें ये दिक्कत ज़्यादातर आती है। वोल्टेज नहीं आ पाते, मतलब प्रॉपर साउंड के लिए जो मतलब वोल्टेज होने चाहिए वो नहीं पहुंच पाते नीचे तक। आप इसको जंपर वगैरह मारकर भी सॉल्व कर सकते हो, मगर बेस्ट तरीका ये है मेरे हिसाब से। बगैर कुछ मतलब बोर्ड को छेड़छाड़ करे, या फिर क्योंकि बोर्ड में तो कोई दिक्कत होती नहीं है ना, इस हिसाब से 100% सॉल्व हुआ होगा। अगर आपको नॉलेज अच्छी लगी हो तो और वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब और लाइक करें। 100%